हे दोस्तों, मैं हूं सत्येंद्र और आप देख रहे हैं साइंटेक बायोलॉजी। दोस्तों, क्या आपको पता है कि एक एवरेज पर्सन 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक के साउंड को सुन सकता है। पर जैसे जैसे हमारा एज बढ़ता है, हमें हायर फ्रिक्वेंसी के साउंड को सुनने में प्रॉब्लम होती है। अगर आप अपने ऑडिबिलिटी के रेंज को चेक करना चाहते हैं तो देखते रहिए इस वीडियो को। आज मैं आपके लिए लाया हूं एक कूल हियरिंग टेस्ट। इस टेस्ट के थ्रू आप अपने ऑडिबिलिटी के रेंज को ईजिली चेक कर सकते हैं। इस टेस्ट को करते टाइम इस बात का ध्यान रहे कि आप किसी क्वाइट प्लेस में यह टेस्ट करें जहां कोई बैकग्राउंड नॉइज ना हो। इस टेस्ट को करने के लिए आप अपने हेडफोन का यूज करें। टेस्ट के ड्यूरेशन में जैसे ही आपको साउंड सुनाई दे, आप वीडियो को पॉज कर दें, आप अपना रिजल्ट देख सकेंगे। तो आइए शुरू करते हैं इस टेस्ट को।